आखिर हेलीकॉप्टर को पानी के जहाज पर कैसे उतारा जाता है? क्योंकि वॉरशिप्स तो समंदर की लहरों से बुरी तरह हिलती रहती हैं, जिस पर हेलीकॉप्टर को उतारना बहुत मुश्किल होता है। इसके लिए एक डिवाइस जहाज के लैंडिंग पैड पर लगा होता है, जिसे बेयर ट्रैप कहते हैं, जिसके ऊपर हेलीकॉप्टर मंडराता रहता है और एक प्रोब नीचे लटका देता है, जिसको क्रू मेंबर्स अपने हाथों से एक हैवी केबल से जोड़ देते हैं। वो केबल बेयर ट्रैप डिवाइस के बीच से होती हुई नीचे एक चरखरी से लिपटी हुई होती है। फिर हेलीकॉप्टर उस केबल को ऊपर खींच लेता है और अपनी पावर बढ़ा देता है, जिससे केबल एकदम खिंचकर टाइट हो जाती है। फिर जैसे जैसे शिप हिलती है वैसे वैसे हेलीकॉप्टर भी हिलता है, यानी कि दोनों सिंक हो जाते हैं। फिर हेलीकॉप्टर अपनी पावर धीरे धीरे कम करता है। फिर वो चरखरी केबल को लपेटना शुरू करती है और इस तरह केबल हेलीकॉप्टर को नीचे खींचकर लैंडिंग पैड पर उतार देती है।